काली पत्ती को मुंह पे लगाया। फोटो लेना दे देंगे। अच्छा की सर काफी अच्छा नजारा है। देख सकते हैं आप। सर आप आइए इधर थोड़ा सा, आइए मैं थोड़ा छूंगा, आइए ना आप ना बनाएंगे। ये छत्तीसगढ़ का ये जलजला है दोस्तों। इस भूमि में आप देखेंगे भूमि हिल रही है, जलजल भूमि है एकदम। ये अभी हम हैं जलजला में, जहाँ जलजल तो है लेकिन जमीन नहीं ढक रही। यहाँ उचकने पे आप उचक रहे हैं, यहाँ ज्यादा हो रहा है। और कितना साफ वो आ रहा है, व्यू आ रहा है। रुको रुको एक बार और। इधर तक हिल रही है जमीन। भूकंप आने में देर नहीं लगेगी। भूकंप में भी कुछ नहीं होता भाई, है ये है प्रकृति का नजारा अनोखा। प्रकृति गांड फट रही। अरे